जल विहुने सर्वनाश जल बहुले भी सर्वनाश किंतु एबे वर्षा टिके हवा दरकार का चाष अच्छी जार कि आनंद ताहार तो आम चाष बिना क्या बंची पारानी ओडिशार धान चाष गोटे प्रमुख चाष तो समस्ते धान एवं विभिन्न पनीपरिया उपर आम निर्भर करता किंतु कथा होची ए जो चाष गोटे डिपेंड करे जल उपरे तो वर्षा हवा दरकार किंतु आउ गोटे बड़ कथा होची जहाँ सूत्र प्रकाश जे भयंकर बात्या बन्या माड़ी आसूची किंतु आम सब देखे ओडिशा एमती एक राज्य जो थे विभिन्न प्रकार समस्या सब मरुड़ी बात्या महाबात्या को आम सामना कर आसीचे किंतु आम ठाकुर प्रार्थना करवा बात्या महाबात्या न आसू आम ताको एड़ेकी रहिबा एवं समस्ते सावधान सतर्क निश्चित भाव रहिबा। हाँ दर्शक बंधु कथा होची बात्या और महाबात्या ये महाबात्या ओडिशा बहुत भोगिलानी आज्ञा फाइलिन कहतु हुडुहुडु कहतु बहुत सारी बात्या आम फेस करे 10-15 वर्ष भितर कि कथा होची ये प्रकार बात्या न आसू कारण बात्या हेले आज पर्यंत लोक मानक आखिरु आज्ञा लुह सुखी नाही आज पर्यंत जार घर जाइए से घर भी ठीक से खंडे पाई पारि ना बहुत धन जीवन मध्य नष्ट होइछि किंतु एठी आमे ठाकुर प्रति विश्वास रखिबा भक्ति रखिबा आम ओडिशा को एते बड़ विपद न आसू। बी रिपोर्ट दुर्वार्ता न्यूज। Nurture, discover, fly with pride. TSG Gurukul, the ultimate home for your child.